ગુજરાતના વિવિધ શહેરોમાં પૂરની સ્થિતિના કારણે છેલ્લા કેટલાક દિવસોથી કાપડનો વેપાર બંધ છે પરંતુ ગુજરાત ઉપરાંત વિવિધ શહેરોમાં પણ પૂરની સ્થિતિ છે તેથી સુરતના કાપડ ઉદ્યોગ પર પણ તેની અસર પડી રહી છે ઉદ્યોગ પરની અસરનું કારણ એ છે કે જે કાપડ અન્ય રાજ્યોમાં પાર્સલ થવાનું હતું તે હવે બંધ થઈ ગયું છે અને વેરહાઉસમાં કપડાનો સ્ટોક સંગ્રહાયો છે જેના કારણે વેપારીઓની મુશ્કેલીઓ વધી છે છેલ્લા ઘણા દિવસોથી પૂરના કારણે સુરતથી વિવિધ વિસ્તારોના રૂટ પ્રભાવિત થયા છે અને ઘણી ટ્રેનો પણ રદ કરવામાં આવી છે જેના કારણે હજી સુધી સુરતથી કપડા પાર્સલ થયા નથી સમયસર માલ ન આવવાના કારણે વેપારીઓના ઓર્ડર પણ કેન્સલ થઈ રહ્યા છે ऑल ओवर इंडिया मोटा मोटी ये समझ लीजिए बारिश ज्यादा हो गई है और बारिश ज्यादा होने से जो सड़कें जो थी वो खराब हो गई है टूट फूट हो गई है उसमें क्या ट्रकों की रफ्तार भी धीमी हो गई है कहीं ट्रकें नहीं जा पा रही है रेलवे यातायात भी प्रभावित हुआ है तो इसलिए माल थोड़ा बहुत अपने स्थान पर बहुत लेट पहुंच रहा है जो माल यहाँ सूरत में इकट्ठा हो रहा है और जैसे जैसे रोडे क्लियर होती जा रही है तो हम लोग धीरे धीरे उस पार्सल को यहाँ से निकासी कर रहे हैं जैसे हम लोग जो बराबर प्रोडक्शन हमारा लगातार चलता रहता है उसके चलते आ, साड़ियां हमारी दुकान में स्टॉक होती जा रही हैं, लेकिन अब जैसे कि बाढ़ की, की स्थिति कम होती जा रही है वैसे बराबर माल ट्रांसपोर्ट में जाना शुरू हो गया है और स्थिति अब सामान्य हो गई है और अभी सामने सीजन का समय है दुर्गा पूजा की सीजन चालू हो रही है उसके बाद में दीपावली है और आगे पूरा जो लगन का सीजन रहेगा तो इस समय माल जो है वो ज्यादा जाता है बल्क में जाता है और इसके बारिश के कारण सड़कों के ऊपर पानी भरने के कारण और सड़कों पर इतने ज्यादा गड्ढे हो गए हैं कि ट्रैफिक भी बहुत ज्यादा हो रहा है उसके कारण माल अभी जो है वो कम जा रहा है जिसके कारण अभी सूरत से जो डिस्पेसिंग है वो रुकी हुई है काफी एक संख्या के अंदर हमारे पास ऑर्डर तो बहुत है मगर पानी बारिश के कारण सड़कें ट्रेन उसकी वजह से जो उनसे माल हम भेज नहीं पा रहे समस्या यही हो रही है बारिश बहुत है और बारिश में मगर माल भेज देते हैं तो माल खराब हो जाएगा रस्ते में भी प्रॉब्लम आती है फिर व्यापारी फिर जो ना माल भीगा हुआ माल लेता नहीं है